वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जीएम मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं जीडेक्स सिरप। दोस्तों, इस सिरप के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं। दोस्तों, आइए जानते हैं इस सिरप के बारे में। ये किस तरह से काम करती है, कब इसको यूज किया जाता है और इसको हम कहां से ख़रीद सकते हैं और इसका प्राइस क्या है। दोस्तों, जीडेक्स खांसी का सिरप है। दोस्तों, ये खांसी की बहुत अच्छी दवाई है। इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो सूखी खांसी में किया जाता है। दोस्तों, सूखी खांसी में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। दोस्तों, सूखी खांसी हो जाती है तो उसमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, ये मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करने का काम करती है। दोस्तों, इसके अलावा ये एलर्जी के लक्षणों, जिनको एलर्जी हो जाती है, एलर्जी से जुकाम हो जाता है, नाक बहती है और गले में खरांश हो जाती हैं, उसमें ये बहुत अच्छा काम करती है। नाक से पानी आना, छींक आना और गले में इरिटेशन से राहत देता है। दोस्तों, गले में इरिटेशन हो जाता है या इन्फेक्शन हो जाता है, उसमें इससे बहुत राहत मिलती है। दोस्तों, इस सिरप का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है और इसको हम किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से ख़रीद सकते हैं। ये आसानी से मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है और इसका जो प्रिंट रेट है दोस्तों वो 144 रुपये है। इससे कम में ही इसको हम किसी भी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। दोस्तों, डॉक्टर रेड्डी का ये जीडेक्स सिरप है। डॉक्टर रेड्डी की बहुत अच्छी दवाइयाँ आती हैं, बहुत अच्छा इनका रिजल्ट आता है। दोस्तों, खांसी के लिए ये बहुत अच्छा सिरप है। दोस्तों, किसी भी मेडिसिन को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें और वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।